गाइस ये है ब्लैक ग्राम उड़द की दाल जिसे बोलते हैं। और ये हम कल ही खेत से हार्वेस्ट किया है, कल ही हमने। और आप मुझे बताइए किस रेट में आप इसे बेच रहे हैं और किस रेट में आप इसे ख़रीद रहे हैं। और आपको अगर परचेज़ करना है, ये अभी हम इसे बोते हैं, हमें उत्तराखंड में। और आपको उत्तराखंड की ये दाल अवेलेबल हो जाएगी। आप कमेंट में कर सकते हैं अगर आप रीच आउट करना चाहते हैं। ये हमने सुखा रखी है अभी धूप में। उड़द बीन्स, उड़द दाल।